नमस्ते दोस्तों, मैं आज आपको घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाली हूँ। सर्दी और खांसी के बारे में। खांसी के पुरानी से पुरानी खांसी के जड़ से ख़त्म करने वाले दवाई। इसमें 4 चीज़ों की ज़रूरत है। वाइट मिर्च, सफ़ेद मिर्च और हल्दी और शहद और उबला हुआ पानी, सफ़ेद मिर्च, चुटकी भर हल्दी और 1 चम्मच शहद। पैन में गर्म पानी उबालना है। फिर उसमें जब तक पानी उबलता है उसमें 10 का वाइट मिर्च, सफ़ेद मिर्च, इनको पीस के डालने हैं। जब तक पानी उबलता है, पानी में खूब उबालना है अच्छे ढंग से। इसमें 1 चुटकी हल्दी, 1 चम्मच शहद का यूज करना है। इसमें पानी को अच्छे ढंग से उबालना है। इसमें 1 चुटकी हल्दी, इसमें आप ये पतंजलि का शहद है, इसमें आप डाबर का शहद भी ले सकते हैं। जब पानी उबल के कप में डाल देना है, फिर उसके बाद शहद मिलाना है। ये पानी उबल गया, इसमें कप में डाल के इसके बाद 1 चम्मच शहद डालना है। इसमें 1 चम्मच शहद मिला लो इसमें, और इसके बाद गरम गरम इसको पीना है। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।